Hi friends, welcome to my YouTube channel Unique World। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, यूनिक वर्ल्ड की इस खास पेशकश में आज हम आपके लिए लाए एक सिरोही फीमेल्स का लॉट जो कि हंस गोट फार्म राजस्थान अजमेर में लोकेटेड है। इनके पास जो है ये बकरियां फॉर सेल के लिए अवेलेबल है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की बकरियां हैं माशाल्लाह। ब्रीडिंग पर्पस के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो और माशाल्लाह ये सब दो बच्चों वाली है। और आपको बताते चलो कि बकरियां जो है वो 4 और 6 दांत की एज पे है और इनका जो बॉडी वेट रहेगा वो 40 to 50 kg है। तो आपको जो भी डिटेल्स दूसरी चाहिए, प्राइस और दूसरी डिटेल्स आपको सिंबू चावला साहब से मिल जाएंगी। इनका नंबर जो है आपको स्क्रीन पे मिडल में दिख रहा है, तो आप इन्हें कांटेक्ट करके डिटेल्स ले सकते हैं। इनके पास जो है वो ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस भी ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है। ये सिंगल डबल में डील नहीं करते, तो जो भी है वो लॉट में आपको डील करना पड़ेगा। तो कोई इंटरेस्ट रखते हैं, ख़रीदना चाहते हैं, तो वो इन्हें कांटेक्ट करके डिटेल्स ले सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।